चिकन मैकरोनी की 100% ऑथेंटिक और परफेक्ट रेसिपी लेके आया हूँ। रेस्टोरेंट में मिलने वाले जितने भी चिकन मैकरोनीज हैं, इसको बना लेने के बाद, खा लेने के बाद आप भूल जाएंगे उनको और हमेशा घर पे ही बनाएंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे खूबसूरत सी कढ़ाई में हमने ढेर सारा पानी लेना है और ढक्कन रख देना है, ऊपर फ्लेम को हाई कर देना है ताकि जल्दी से बॉयल आ जाए। जब बॉयल आ जाएगा तब इसके अंदर हम कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे 1 से 2 टेबल स्पून और नमक ऐड कर देंगे 1 टीस्पून। चलें जी, अब हमने क्या करना है, ये लें, इसको साइड पे करते हैं। यहाँ पे हमारे पास 2 कप